औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यूट्यूब चैनल बहरोत ऑफिशियल में आप लोगों को वेलकम कहता हूँ। अच्छा, अभी हमने जो है टैपिंग टेस्ट एलडीसी और स्टेनोटाइपिस्ट के हवाले से वीडियो अपलोड की थी तकरीबन घंटा दो पहले। तो मैंने वहाँ पे कहा था कि आप कस्टम पैराग्राफ्स पे तैयारी करें। काफ़ी सारे हमारे दोस्तों को तो इस चीज़ का पता था, लेकिन मुझे मैसेजेस आए हैं कि आप बता दें कि कस्टम पैराग्राफ कैसे ऐड करना है। इस वीडियो में मुख्तसर तौर पे जल्दी मैं आपको बता दूंगा कि पैराग्राफ जो है वो कस्टम अपनी मर्जी का मुश्किल तरीन पैराग्राफ कैसे आप जो है टाइपिंग मास्टर में ऐड कर सकते हैं। और सेकंड चंद एक 4-5 मैंने मुश्किल तरीन पैराग्राफ बनाए भी हैं, वो भी आपको बता दूंगा कि वो आपको कहाँ से मिलेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट्स और तक रसाई आपको बआसानी मिल सके। ठीक है। अच्छा जी, सबसे पहले तो आपके पास टैपिंग मास्टर प्रो होना चाहिए। ठीक है। टैपिंग मास्टर 10 आपने नहीं रखना, इसको ख़त्म कर देते हैं। टैपिंग मास्टर प्रो आपने अपने पास रख लेना है। डायरेक्टली टैपिंग मास्टर प्रो से आप जो है वो पैराग्राफ अक्सर औकात ऐड नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है, जिस वजह से ये थोड़ी जो है ना ग्लिचिंग कर रहा है। तो मैं आपको एक सिंपल सा तरीका बताऊँगा। पहले मैं ये बता देता हूँ कि ये देखें, जैसे ही हमने यहाँ पे एक जो है ना, ये खैर तरीका मैं लास्ट पे बताऊँगा आपको। सबसे पहले आप लोगों ने अगर कोई पैराग्राफ ऐड करना है तो जाहिर सी बात है उसके लिए पैराग्राफ आपको चाहिए। पैराग्राफ जो मैंने 5 बनाए हैं वो आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है। ये पहली जो आपके पास पोस्ट है इस पर आपने क्लिक करना है। ठीक है। ये पोस्ट जो है सारी आपके सामने ओपन हो जाए। ठीक है। आपके सामने ये पोस्ट ओपन हो जाएगी। आप लोगों ने इसको स्क्रॉल डाउन करना है। ये देखें, जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करेंगे नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, ये 5 पैराग्राफ यहाँ पे ऐड हैं। मैं आपको समझाने के लिए सिर्फ ये कर देता हूँ, आपने क्या करना है कि जो भी पैराग्राफ आपने इसमें कस्टम ऐड करना है, आपने यहाँ से उसको सेलेक्ट करना शुरू करना है। जितना ऐड करना चाहते हैं बेहतर है आप सारा ऐड कर लें और ज़्यादा टाइम लगाकर टाइप करें। ठीक है। और राइट क्लिक करके आपने इसको कॉपी कर लेना है। ठीक है। फिर आपने लैपटॉप की होम स्क्रीन पे आ जाना है, राइट क्लिक करनी है, यहाँ पे न्यू के बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप न्यू के बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स आपको नजर आ रहे होंगे। टेक्स्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक नई फाइल बन जाएगी। इस फाइल का नाम मैं अपने लिए बहरोत ऑफिशियल रख देता हूँ। आप जो भी नाम रखना चाहें नाम लिखिएगा, क्योंकि इस तरह फिर मिक्स हो जाती हैं फाइलें। ठीक है। बहरोत ऑफिशियल में नाम लिख लिया है। आपने इस फाइल को ओपन कर लेना है। ठीक है। डबल क्लिक करके और यहाँ पे आके आपने वो जो पैराग्राफ आपने कॉपी किया होगा उसको पेस्ट कर देना है। ठीक है। पेस्ट करने के बाद Ctrl+S से इसको सेव कर लेना है। ये सेव हो गई है। दोबारा ओपन करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है। ये होगी सेव। अब आप लोगों ने क्या करना है, पहले हमारे दोस्त बहुत सारे थे, वो ये करते थे कि हम यहाँ पे इस पे डबल क्लिक कर देते थे। जैसे ही डबल क्लिक करते थे तो यहाँ पे ये सॉफ्टवेयर ओपन हो जाता था। इंटर होने के बाद यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट है। ठीक है। यहाँ पे ऐड का बटन है। ऐड के बटन पे क्लिक करने के बाद डायरेक्ट अगर आप यहाँ पे ऐड करेंगे वो पैराग्राफ वाली फाइल तो ये एरर देगा। ये देखें, ऐप कैन नॉट ओपन फाइल। ठीक है। आपने क्या करना है, आपने दोबारा से इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद टाइपिंग मास्टर पे राइट क्लिक करनी है, ओपन रन एज एडमिनिस्ट्रेशन करना है। ठीक है। रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करेंगे, यहाँ पे येस नो मांगेगा, आपने इसको येस कर देना है। टाइपिंग मास्टर ओपन हो जाएगा। ओपन करने के बाद आपने दोबारा टाइपिंग टेस्ट पे आ जाना है। टाइपिंग टेस्ट के बाद आने के बाद आपने यहाँ पे ऐड के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऐड के बटन पर क्लिक करेंगे वो फाइल आपने ढूंढनी है और उस पर डबल क्लिक करके या एक दफ़ा क्लिक करके आपने ओपन के बटन पे क्लिक कर देना है। आप ये ऐसे क्लिक करेंगे, ये फाइल इसमें अटैच हो जाएगी। आपने ढूंढनी है आपकी फाइल कहाँ पे है। अमूमन जो हम कस्टम सॉफ्टवेयर में कस्टम जो पैराग्राफ ऐड करते हैं वो टॉप पे शो हो जाते हैं। आप लोगों ने देखा है यहाँ पे ये फाइल ओपन हो रही है। मैं इस पर सिलेक्ट करके डबल क्लिक भी कर सकता हूँ या स्टार्ट टेस्ट कर सकते हैं। ठीक है। डबल क्लिक करेंगे तो भी आपका ये टेस्ट स्टार्ट डबल क्लिक से नहीं होगा। आपने एक ही दफ़ा क्लिक करके स्टार्ट बटन करना है। नीचे ड्यूरेशन है, यहाँ पे 10 मिनट भी सिलेक्ट कर सकते हैं, 20 मिनट भी सिलेक्ट कर देते हैं और स्टार्ट बटन के बटन क्लिक कर देंगे। आप यहाँ पे टाइपिंग स्टार्ट कर देंगे, आपकी टाइपिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है। ये हो गया आपका कस्टम पैराग्राफ, आपके सॉफ्टवेयर में ऐड हो गया है। तो 5 पैराग्राफ हैं, आप इनको डाउनलोड करें, कॉपी करके टेक्स्ट फाइल में डालें और इनको अपने टाइपिंग मास्टर में अटैच करें और इन पर टाइपिंग करें। कस्टम पैराग्राफ का फायदा ये होता है कि उसमें जितने भी मुश्किल अल्फाज होते हैं वो यहाँ पे आपको तकलीफ दे देते हैं, लेकिन आप जब टाइपिंग टेस्ट में बैठते हैं तो वो आपके जहन में बैठे होते हैं और आपको कोई भी मसला नहीं बनता। तो मैंने भी 5 पैराग्राफ दिए, आप इनको भी देख लेते हैं। बाकी मुश्किल तरीन चैट जीपीटी से, गूगल से, कहीं से भी आप कोई ऐसे उठा लें, कोई पैराग्राफ उठा लें, उसको ऐड करके किसी भी किस्म की टाइपिंग कर सकते हैं। टेक्स्ट की भी टाइपिंग कर सकते हैं, वर्ड्स की भी टाइपिंग कर सकते हैं, गिनती आपने टाइपिंग करनी है वो भी कर सकते हैं। हर किस्म की यहाँ पे ऑप्शन अवेलेबल है।
जो भी जिस किस्म का पैराग्राफ आप अपलोड करना चाहें वो आप इसमें अपलोड कर सकते हैं। शॉर्ट सी वीडियो है, जल्दी जल्दी आप जाएं अपने कस्टम तो आप डाउनलोड करें, वहाँ से पेस्ट करें, इनको सेव करें और टाइपिंग की तैयारी करें, अपना टाइम ज़ाया किए बगैर। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होता हूँ। आप लोगों ने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। जज़ाकल्लाहु खैरन। अल्लाह हाफ़िज़।